Hello, hi, hello guys, वेलकम टू दिल्ली प्रवासी फैमिली ब्लॉग। कैसे हो आप लोग? अभी किचन में खाना बन रहा हो। क्या खाना बन रहा? चावल बन रहा है। आज मस्त हो गया। मच्छी, फिश वी लव फिश। यहाँ पे मेरे बच्चे के लिए बन रहा है। ये देखो खाना तो बना है और वो मेरा साथ खाना खा रही है और मेरा बेटी आसपास मंडरा रही है। जहाँ पे मच्छी है वहाँ पे मेरा बेटी है। हाँ, इसके लिए मच्छी, बाप रे बाप, इनको मच्छी बहुत फेवरेट है। तो ये अभी और वो अभी मेरा ससुर लेटे पड़े हैं वहाँ पे। उनका पेट में थोड़ा दिक्कत है, गड़बड़ी है, तो इसलिए लेटे पड़े हैं। कौन कौन मच्छी खाता है? ये मच्छी मच्छी तो बहुत लोग नहीं खाते, वी आर बंगालीज, तो बंगालीज लव मच्छी, फिश। मच्छी के बिना तो मेरा चलता ही नहीं। तो फिश हमारा चलता है, तो थोड़ा बहुत टाइप का फिश आता है घर पे। आज एक यहाँ पे बोलता है, ये फिश का नाम है आपका क्या फिश है ये? हाँ, आरमाच। यहाँ पे बोलता है ये फिश का मैं नाम याद नहीं आ रहा मेरे को। यहाँ पे कुछ ही मच्छी का नाम है, नाम याद नहीं आ रहा है। तो जो भी है बताएंगे, आप बताना, मैं नेक्स्ट एक वीडियो में इस फिश का फोटो दूंगा। कमेंट में बताओ ये कौन कौन मच्छी जानता है, इसका नाम क्या होता है? मतलब ये मच्छी थोड़ी दिल्ली में सब मच्छी का क्या नाम? वो उधर जिंदा मच्छी है, सब जिंदा मच्छी है। तो अभी मम्मा बेटी का भी थोड़ा तबीयत खराब है, तो हमारा 2 दिन छुट्टी है, तो इसलिए थोड़ा सा रिलैक्स फील हो रहा है। तो आज है, कौन सा बार है? आज मंडे है। तो मंडे आज ड्यूटी था, तो 2 दिन छुट्टी है, मंगल बुधवार भाई दूज है, कल शायद गोवर्धन पूजा है। तो आज मार्केट गया था, इधर दावड़ी मोड़ जो वो है फिश मार्केट है, वहाँ से फिश लेके आया एंड चिकन लेके आया, मुर्गा, देसी मुर्गा। ये मेरा बेटी है। नहीं, इसकी तरह तबीयत ख़राब है, तो यही वेदर चेंज है और बाहर थोड़ा पोल्यूशन भी है, तो क्या होता है बच्चे का बहुत ध्यान रखना चाहिए इस टाइम में। मतलब इसका थोड़ा सा वो हो गया है, जुकाम वगैरह हो गया। मम्मा नो बैड थिंग। तो इसका थोड़ा जुकाम वगैरह हो गया है। नहीं, खा लिया ये लोग, खा लिए, सब खा लिए गाइस, खा लिए आप लोग? हाँ ठीक है, खा लिए। तो मीम देखा, बहुत बदमाशी करते हैं ये, बहुत बदमाशी करते हैं पूरा दिन। इसका अभी 17 मंथ रनिंग है। नो बबी, बैड गर्ल, बैड थिंग्स। तो इसका 17 मंथ अभी रनिंग है, तो थोड़ा सा सर्दी जुकाम ये होता ही है। तो आप लोगों का जिसका घर पे बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, ये पोल्यूशन में आउटडोर एक्टिविटी बिल्कुल ना करें, मेरा सलाह तो ये है। ठीक है, कोई बात नहीं। तो आउटडोर एक्टिविटी तो बिल्कुल ना करें और ध्यान रखिए बच्चे को ज़्यादा हेवी कपड़ा ना पहनाएं, हल्का पतला सा कपड़ा पहनाएं और पैर में सॉक्स ज़रूर पहनाएं। देखिए मेरा बेटी भी सॉक्स पहने हुए है, बाप रे बाप, नहीं रहेगी यार। तो बहुत ध्यान से ये रखिएगा अपने बच्चे को, क्योंकि ये जो मौसम है, ये जो वेदर चेंज हो रहा है, ये बहुत ख़तरनाक है। मतलब इसमें सर्दी जुकाम हो जाए और चेस्ट में अगर बलगम ज़्यादा जम जाए
तो वो अच्छा नहीं है। वो एक टाइम के बाद वो मतलब काफ़ी ज़्यादा परेशानी फील होता है। तो इसलिए जब भी नाक से थोड़ा सा पानी निकले बच्चे का तो ज़रूर ध्यान रखें इस चीज़ का। जो कोई भी नाक से कोई भी वो निकले, पानी निकले तो उसको डॉक्टर से ज़रूर दिखाए। तो क्या क्या होगा इससे, जो एकदम फर्स्ट स्टेज में आपका मतलब वो हो जाएगा, ट्रीटमेंट हो जाएगा, तो उसका वो चीज़ गाढ़ा नहीं होगा। तो बच्चे का ध्यान रखिएगा। जैसे छोटा बच्चे हैं, 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल का 2-3 साल क्या होता है ना, इस उम्र में थोड़ा बच्चे बोल नहीं पाते हैं। और हम भी बहुत ज़्यादा परेशानी फेस किए, लास्ट ईयर भी फेस किए, बहुत ज़्यादा परेशानी फेस किए थे। उसका चेस्ट में पूरा बलगम हो गया था, उल्टी कर रही थी, मतलब पूरा बलगम ही बलगम हो गया था, मतलब घर घर कर रहा था अंदर से। तो हमने फिर डॉक्टर दिखाया, बहुत अच्छा, मैंने वीडियो में एक डाला हुआ है, बहुत अच्छा डॉक्टर है यहाँ पे दिल्ली में। तो वो डॉक्टर को दिखाए एंड बहुत कम वो दवाई देते हैं एंड बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलता है मेरे को। मैं बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ। वो डॉक्टर मनोचा बोल के डॉक्टर है, तो उसको उनका रिव्यू भी हमारा वीडियो में है, जाके वीडियो देख लीजिएगा। तो क्या है ना, इस टाइम में बच्चे को एकदम थोड़ा सा नाक से पानी निकले हो, उस टाइम ही आप प्रिकॉशन ले लीजिएगा। तो क्या है ना, वो चीज़ गाढ़ा नहीं, नाक से पानी निकलना मतलब ही अंदर अंदर उसका वही चीज़, अगर 2-4 दिन बाद उसका अंदर में चेस्ट में बलगम वो हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा, और वो बहुत ख़तरनाक होता है। मतलब सांस लेने में दिक्कत होता है, और बच्चे बोल नहीं पाते हैं, तो एकदम छोटे बच्चे हैं तो बोल नहीं पाते, तो बहुत ज़्यादा उसका इरिटेट फील होता है, रात में सो नहीं पाती है, नाक बंद हो जाता है बार बार, और फिर नज़ल ड्रॉप देना पड़ता है। तो ये सब से अच्छा मैं बोलूँ जो थोड़ा सा नाक से पानी निकले, ऐसे तो उसको हल्का पतला, मतलब एक फुल स्लीव से कपड़ा पहना के रखे। तो ठंडा इसको बिल्कुल ना लगाए, और पानी, गुनगुना पानी पिलाए उसको, गुनगुना पानी से नहलवाए। तो प्रिकॉशन रखिए। और बाहर आउटडोर एक्टिविटी तो बिल्कुल नहीं, एकदम बाहर घूमना फूमना कहीं नहीं, घूमना फूमना है नहीं, ये नहीं, हम ले जाएंगे। बाहर जाने का एकदम पूरा वो है, बाहर जाने का एकदम पूरा क्या, बाहर जाने का नाम सुनते ही इसकी वो हो जाते हैं, जो बाहर कब बाहर चलोगे। तो अभी हम शुरू किए थे ऐसे ही, ब्लॉग शुरू कर दिए थे, बट मेरे को लगा जो इस सीज़न में थोड़ा बच्चे को ज़्यादा, जिसका घर पे छोटे बच्चे हैं, ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये मौसमी ऐसे हैं जो ठंडा लगने का 100% चांस होता है इसमें। और यही शुरुआत में हम थोड़ा सोचते हैं यार नाक से पानी गिर रहा है तो चलो ठीक है कोई बात नहीं, मतलब आप लोग गलत सोचते हो, हम भी पहले ऐसे करते थे, चलो कोई बात नहीं, बट कोई बात नहीं के बाद वो 4-5 दिन 1 हफ्ता बाद उसका गाढ़ा हो जाता है एंड उसका चेस्ट में बलगम जमा हो जाता है। उसके बाद उल्टी और खाना नहीं खाना और सांस लेने में तकलीफ़, ये सब परेशानी फेस करना पड़ता है। तो मेरा बच्चे का भी तो थोड़ा सा नाक से पानी गिर रहा है, तो हमने उसको दवाई दी है, डॉक्टर ने पहले ही प्रेस्क्राइब कर दिए थे। तो यही है, कल छुट्टी है, तो छुट्टी में कल कुछ स्पेशल बनेगा घर पे, मुर्गा वगैरह बनेगा, तो दिखाएंगे आप लोगों को। कल है मंगलवार, तो हम लोग में थोड़ा सा वो मानते नहीं हैं, हनुमान जी का यहाँ पे मानते हैं बहुत लोग, तो हमारा उसमें बंगाल में नहीं है चीज़, तो आई एम सॉरी फॉर दैट। उधर मेरा ससुर का थोड़ा सा तबीयत ख़राब है, इधर उसका लूज मोशन हो गया था, कुछ खाने पाने में दिक्कत हो गया था, इसलिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कल, बाय बाय।
जय हिंद। सब अच्छा रहिएगा, अपना घर पे सब वो रखिएगा, बाहर जाइए तो मास्क पहन के जाइए, और बच्चे को बाहर ना ले जाए तो अच्छे है, क्योंकि बाहर प्रदूषण है बहुत ज़्यादा। तो प्रदूषण में बच्चे को बाहर एक्टिविटी कराए तो अच्छी बात है। अगर बहुत इमरजेंसी है तो आप लोग मास्क पहनिए, और छोटे बच्चे का तो मास्क पहना नहीं सकते हम, तो कोई बात नहीं। सब आशा रखते हैं सब आप लोग अच्छे रहेंगे। हम बैठे हैं और वॉचिंग टीवी। ये मेरा घर है, ये बेड अभी हमने नया लिया है। तो बाय सब, बाय।